तो दोस्तों आज का टॉपिक हमारा है फोर्ड क्राउन विक्टोरिया, जिसके अंदर हम कॉइल का मिसिंग या प्लग का मिसिंग स्कैनर से कैसे चेक कर सकते हैं। तो ये हम आपको आज बताएंगे इस वीडियो में। देखो, आप देख सकते हो कि एक निशान है और गाड़ी स्टार्ट है, लेकिन गाड़ी मिसिंग कर रहा है। अभी हम इसको स्कैनर लगाएंगे, फिर आपको सब डिटेल से बताएंगे। ये हमने स्कैनर लगाया हुआ है। सबसे पहले हमने फोर्ड सेलेक्ट करना है। ये फोर्ड सेलेक्ट हो गया। अभी यहाँ पे हमने ऑटो व्हीकल मारना है। तो ये आप देख सकते हो, तो ये गाड़ी का नेम आ गया, ये मॉडल आ गया, और फिर यहाँ पे ओके करना है। ओके करने के बाद डायग्नोसिस हम जाएंगे। सबसे पहले इसका कोड लेंगे, ऑटो मैनुअल सिलेक्शन PCM इंजन के अंदर इसका कोड लेंगे। तो ये आप देख सकते हो कि हम रीड फाल कोड रिट्राइव DTC, इसका 5 नंबर इंजेक्टर का कोड आ रहा है। अब ये हम कैसे चेक करेंगे कि इसका कोयल के अंदर मिसिंग है या इंजेक्टर के अंदर मिसिंग है या जिस चीज़ के अंदर भी मिसिंग है, वो हम स्कैनर से चेक कर सकते हैं। तो ये हमने कोड क्लियर कर दिया। अभी वापस जाएंगे और बैक जाएंगे। तो बैक गए, वापस बैक गए, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक ऑप्शन आता है स्पेशल फंक्शन वाला, इस पे हम क्लिक किया। अभी यहाँ पे पावर बैलेंस का ऑप्शन मारा, यहाँ पे ओके मारेंगे। ओके मारा तो ये आप देख सकते हो, ये 8 के 8 सिलेंडर आ गए, जिसके अंदर अभी आप देख सकते हो कि ये 7 नंबर और 6 नंबर और 5 नंबर, इस लाइन से नीचे जो भी आएगा ये लाइन, तो वो वाले सिलेंडर के अंदर मिसफायर मौजूद है। तो अभी ये कोयल या कम काम कर रहा है या इसका प्लग कम काम कर रहा है। अगर ये दोनों से ये फिर भी यहाँ पे ये इस तरह शो हो रहे हैं, तो ये इसके इंजन के अंदर भी मसला हो सकता है। ये आप देख सकते हो, ये इतने ज़्यादा मिसिंग कर रही है, ये सारे सिलेंडर वो डिस्टर्ब कर दिए। अभी वो दोबारा से जाएंगे, ओके मारा, ओके किया, वापस बैक गए, यहाँ से वापस ऊपर जाएंगे, ओके मारा। तो ये आप देख सकते हो 7, 6, 5 और 8 में। तो आपके सामने ये इन सिलेंडर के अंदर मिसिंग